अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और डेल्फा के बाद जो टिप आप देखेंगे, वीडियोस वगैरह जो आ रही होंगी, वो सीज़न ऐसी बातें शुरू हो चुका है, ज़मीन में पहुंच चुके हैं। खैर बहरहाल ये लोडिंग अनलोडिंग जो मामला थे वो तो हो गए थे, लेकिन उसके साथ साथ अभी इस वीडियो में इंशाल्लाह कोशिश करूँगा आप लोगों को और भी अपडेट दूँ। बाहर जो टेंट्स हैं वहाँ पे लग रहे हैं, एमिनार वगैरह भी इस साल हमारा प्रोग्राम है उस तरफ राहिल भाई का आने का, तो उसकी भी अपडेट देनी है। बाकी यहाँ पे ये है कि गुलाबी माल की अच्छी खासी कलेक्शन देखने को मिली है। इसके साथ साथ हफ्ते की आज रात है, पहली हफ्ते की रात कह सकते हैं आप टेंट लगने के बाद। तो उसके बाद सीन ये है कि ये इस वीडियो से आप लोगों को थोड़ा हम कोशिश करेंगे वो अपडेट भी दिखा सकेंगे भाई कि अब क्या सूरत है, लोगों को आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। क्योंकि वीडियोस में हमें भी कॉल्स आ रही थी कि यार फार्म के गेट्स ओपन हो गए नहीं हुए हैं, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे वो भी दिखाऊं। बाकी मानी भाई भी आज हमारे साथ ही होंगे और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे थोड़ी वीडियो में यहाँ पे आपको मैं कज़न गोट फार्म जो हमारे वासिक भाई का है, कोशिश करूँगा उनका भी थोड़ी कलेक्शन दिखाने को मैं दिखा सकूँ। बाकी ये है कि हमारे साथ हमारे बॉस हमारे मानी भाई खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं मानी भाई? अल्लाह का करम, दुआ चाहिए भाई। बाकी क्या सुरताल है? हमारी सीज़न की खास पहली वीडियो होने जा रही है। हाँ ऐसे ही है, आपकी होगी भाई? हाँ बिल्कुल बिल्कुल मेरी होगी बिल्कुल। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह कर दिया है। आज भी एक वीडियो जो डाली है ड्रोन की, थोड़ी सी अच्छा करके डाली है कि ड्रोन व्यू दिखाया है मंडी का। सही। और बाकी यहाँ की खबर मिली, आपने बोला कि यार मानी भाई यहाँ की तरफ, तो मैंने चलो यार यहाँ बिल्कुल ऐसा ही है। बाकी ये बताएं इस बार सौदे कितने करने हैं? यार पिछले साल का तजुर्बा अच्छा रहा था अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और रिजल्ट भी आ गए उस तजुर्बे के यार, जो माल लिया था। बिल्कुल। तो इस दफा का 50 माल लेने का रहता है मानी भाई। ज्यादा नहीं अल्लाह खैर करे भाई, कुछ पता नहीं है। अल्लाह पाक जितना करवा दे इंशाल्लाह इंशाल्लाह, उसमें तो कमी नहीं है ना। बिल्कुल ऐसे ही है। और वो जो सारा माल जो आपकी समझ से हम ले सकते हैं, कोशिश करेंगे वो लें भी, कस्टमर्स के लिए भी। वैसे तो एक भी नहीं ले सकते थे पिछली दफा, मेरे ख्याल में 10-12 आई। कहाँ से हमारे शाखा से स्टार्ट हुई थी कहानी और कहाँ तक गई थी वो आपके सामने। बाकी चलते हैं, थोड़ा अपडेट है। बाकी मैंने कहा इस ब्लॉग का एंड जो है वो बकरों पे होने वाला है। अच्छा तो वो भी दिखाने, तो चलें कंटिन्यू करते हैं। रिव्यू दे रहे हैं मानी भाई कुछ ना। पसंद है सब। ये भाई इस बछड़ी की एक्चुअली तारीफ़ हो रही थी कि भाई ऐसा प्रिंट जो है वो माशाल्लाह काफ़ी पसंद किया जाता है। बाकी क्या बात है एहसान भाई, क्या देख रहे थे गौर से आप? यार माशाल्लाह खूबसूरती है बछड़े की। क्या बात है भाई माशाल्लाह, बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब पैसे पूछते हैं तो फिर हम। अच्छा जी। बाकी भाई ये बछड़ा यहाँ पे देखा है, काफ़ी पसंद आया है माशाल्लाह। अच्छा माल इस बार उन्होंने जमा किया है। और ये जो पहले सादत कैटल फार्म का पुराना फार्म था ना, ये वो वाला फार्म है। और माशाल्लाह काफ़ी जाइंट और तैयारी वाला माल पे खड़ा है माशाल्लाह माशाल्लाह। भाई रौनकें लगने वाली हैं, अभी तो रश नहीं है, सन्नाटा है। मुबीन कैटल फार्म है ये, और यहाँ पे अभी आपको मैं माल दिखा रहा हूँ। अच्छा जी, ये एहसान भाई ने 2 बच्चे खुलवा लिए हैं, उसको वहाँ पे ले आए हैं। ये माशाल्लाह पसंद करना चाह रहे हैं। असल में एक 2 दांत है और एक 4 दांत बताया। ये 2 दांत में बताया ना ये वाला। ओए बहुत बड़े साइज़ के हैं माशाल्लाह। थोड़ी लाइट ऑपोजिट हो रही है, मैं ज़रा दिखाऊँ आप लोगों को। चीज़ बहुत अच्छी लग रही है दोनों। अरे बकरे, लेकिन ये बच्चा जो है ये माशाल्लाह है मानी भाई ह्यूज माशाल्लाह। अच्छी पलत है, अच्छा माल है और अच्छी मेहनत की गई है। अच्छा जी, यूडीएफ कैटल फार्म पे हम आ चुके हैं और यहाँ पे भी रौनक है माशाल्लाह, लाइटें वगैरह लग चुकी हैं। और इस साल माशाल्लाह यूडीएफ कैटल फार्म ने देसी कलेक्शन भी काफ़ी बढ़ाई है। और जैसे कि पता है यहाँ पे जो शौक़ जो है मेनली वो बड़े बछड़ों का, क्रॉस बछड़ों का, जो साहिवाल से आते हैं पंजाब से, जो यूजुअली हम देखने को मिलते हैं ना, वो यहाँ कराची वाली पलट पे यहाँ देखने को मिल रहे होते हैं। लेकिन इस बार उन्होंने माशाल्लाह कलेक्शन में ये देखें देसी कैटेगरी जो है वो भी बढ़ाई है और एक एक करके माल आना शुरू हो गया है और रौनकें फुल लग रही हैं। तो आप लोगों को वो भी मैं दिखाता जाता हूँ। देसी बच्चा हजम माशाल्लाह। ये बच्चा माशाल्लाह, अब क्या ये आपने क्या पहले देखा था? हाँ ये मैं देखा, मैंने पहले बच्चा भाई बहुत अलग चेंज हो गया। बहुत माशाल्लाह जाइंट ब्यूटीज है। अच्छा, क्रॉस में पीछे पलट लाना बहुत मुश्किल काम है, और आप पलट देखें पीछे माशाल्लाह शानदार भाई।
बहुत जॉइंट पाला है माल। वो हमारे नुमान भाई, मानी भाई और सब वीडियो बना रहे हैं, लेकिन यहाँ पे तो भाई जवाब ही नहीं है बच्चों का। क्या बात है भाई, माशाल्लाह बहुत जॉइंट है भाई माशाल्लाह। रौनकें लग गई हैं भाई, सीज़न ऑन है भाई माशाल्लाह। अच्छा जी, बैग दिखाऊं तो आप देखें बछड़ों के बैग माशाल्लाह। क्रॉस चलो देसी तो समझ आता है कि भाई पलट में आता है, यहाँ पे क्रॉस भी पलट में है भाई। ये देखें भाई क्या बात है माशाल्लाह। सारे जहाज़ ला के खड़े कर दिए। नुमान भाई आपने सही कहा था, जहाज़ ला के खड़े करूँगा। अच्छा क्या मतलब ये फॉर सेल हैं, क्या तरतीब है इनकी? इनमें से कुछ बिके हुए हैं और कुछ अच्छा। फॉर सेल भी हैं। और कॉन्टैक्ट नंबर दे दें। 030228030506। ओके बॉस भाई, ये है माशाल्लाह जाइंट। क्या बात है, रील भी बनेगी इसकी तो भाई। माल इस तरह खड़ा कर दिया, क्या बात है। एक और आ गया, ये भी आप लोगों को मैं दिखाऊं, जाइंट माशाल्लाह। क्या बात है। चलिए माशाल्लाह बछड़ियाँ भी आ गई हैं, तो अब बछड़ियों का शौक़ हो जाए। इससे पहले आप लोगों को बड़े बड़े जहाज़ दिखाए, अब बछड़ियाँ दिखा देते हैं यूडीएफ कैटल फार्म की। और एक से एक बढ़ के भाई माशाल्लाह, ब्राह्मण, देसी, गुलाबी, सारी कलेक्शन रखी है यार। क्या बात है भाई माशाल्लाह। जैसे जैसे सीज़न करीब आ रहा है और जो उन्होंने खाए हैं ना वो खुलना शुरू हो रहा है। अच्छा एक बछड़ा ऐसा किया था माशाल्लाह, इसके जोड़ का एक बछड़ा भी किया था, दिखा था माशाल्लाह, वैसी बछड़ी। क्या बात है, जाइंट। क्या बात है, सेट कर रहे हैं माल को सारा। और बछड़ियों का जवाब नहीं है भाई माशाल्लाह। पलट VIP सारी सेट हो जाए सारी, ये सेट कर लें तो आप लोग को फिर मैं दिखाता हूँ किस तरह माशाल्लाह इन लोगों ने इस साल माल तैयार किया। शानदार भाई। जानवर के मुंह से साइड पे हो जाओ। हाँ मुंह पे ना हो, ताकि मुंह दिखे, क्योंकि माल की जान ऐसी है। क्या बात है, मुझे तो सबसे फेवरेट भाई, सबसे बेहतरीन और फेवरेट मानी भाई मुझे ना ये बछड़ी दिल पे लग गई। बीच है पटेली, बहुत प्यारी लगी भाई माशाल्लाह। क्या बात। अच्छा जी दोस्तों, बड़ा माल दिखा लिया और जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था कि भाई आज मैं थोड़े बकरों का भी शौक़ कराऊंगा, तो भरपूर वासिक भाई जो हमारे कज़न गोट फार्म मीरपुर ख़ास में जो इनका शौक़ है, उन्होंने सेल्फ फीड के बकरे भाई वो कराची ले आए थे। और ये इन्होंने कुछ टेढ़े टापरे और कुछ बड़े। अच्छा जी दोस्तों, हमारी जो स्टोरेज है वो फुल हो गई थी, तो बस वो खाली किया और दोबारा कंटिन्यू कर लिया। मानी भाई क्या कहना चाहेंगे? बेहतरीन भाई, आप क्या कहना चाहेंगे? भाई अच्छे लगे यार माशाल्लाह, सेल्फ फीड के एतबार से बहुत अच्छे माशाल्लाह तैयारी पे हैं। और अभी जंतर नहीं लगी है, वैसे कोई बता रहे थे कि भाई अभी माल जो है वो बगैर जंतर के, कल से जंतर, हाँ जंतर शुरू होगी तो इंशाल्लाह शुरू होगा। और आ जाओ, यहीं आ जाओ, माल पे आ जाए। बाकी वासिक भाई आपका एक थोड़ा सा टाइम देंगे। बाकी ये जो माल है यहाँ पे अभी रात का वक्त है और सब सुकून कर रहे हैं। ये सारी कैटेगरी वासिक भाई जो है वो कराची ले आए थे। 1 लाख से स्टार्टिंग से ऑनवर्ड्स उन्होंने माल रखा है। वासिक भाई माशाल्लाह इस साल आपने कलेक्शन जो है वो इन्हेंस की है, क्या वजह थी, इतना शौक बढ़ गया अचानक से? बस शौक बढ़ते बढ़ती बढ़ता है यार, ऐसे ही अल्लाह ताला करवाते गए, हम करते गए। कुछ बकरे दिखाना चाहें आप दिखाएं। आप कमाल हसन भाई को बकरे तो भाई आ जाओ, आ जाओ अंदर ले आओ, यहीं ले आओ। बाकी भाई मैं कंटिन्यू करता हूँ, मैं अंदर ही चल लेता हूँ, मैं कंटिन्यू कर लेता हूँ। भाई माशाल्लाह ये अबलग बकरे और हाइट अच्छी है और नेक्स्ट ईयर पे भी भाई थोड़ा आप या तो पीछे चले जाओ, मेरे पास जगह नहीं है। और हाइट अच्छी है माशाल्लाह, और ये भी हाइट कर रहा है बच्चा ना, अभी वासिक भाई इसी का बता रहे थे। और गुलाबी में है माशाल्लाह, अच्छा खूबसूरत बकरे। इसके अलावा मानी भाई कोई अपनी पसंद से वो देखें कबूतर, जो उस प्रिंट जो आ रहा है वो आपको पसंद है, गोल्डन में भी ना आप खूबसूरत। बाकी ये जो है ऐसा आप कह रहे थे कि आपको पसंद है माशाल्लाह। ओए मैं जरा, क्या बात है भाई। ये अहमद डेयरी एंड कैटल फार्म जो है वहाँ पे ये माल अवेलेबल है, और जिन भाइयों को चाहिए वो आके देख भी सकते हैं।
बाकी काले टैटू की 2 जोड़ी है। माशाल्लाह। ये देखें, एक ये बैठा हुआ खड़ा हो रहा है, हाँ, और एक ये रहा। दोनों को साथ पकड़ लो, एक तो भाग गया, ये रहा। माशाल्लाह भाई। अच्छा, इसमें से भाई कुछ माल है वो सोल्ड हो चुका है, बाकी ऑलमोस्ट माल जो है वो अवेलेबल भी है। ये भी इनका ब्रीडर था, इसको कराया है। ये देखें, हाइट वेट और अकड़ है इसमें, इसके ब्रीडर वाली अकड़ है इसमें। नहीं, मैंने देखा था जब मैंने जब वीडियो ब्लॉग नहीं किया, हाँ हाँ, तब मैंने देखा था। ओए ओए, माशाल्लाह, क्या बात है। ये जो पलत आई है भाई, ये सेल्फ फीड के एतबार से है, ये भराई पे नहीं है माल। क्या बात, माशाल्लाह भाई। वो आपके पीछे पीछे आ रहा है, मेरे पीछे पीछे आ रहा है भाई। इसकी बात कर लो फिर आप आसिफ भाई से नेक्स्ट ईयर के एतबार से। चले जी, बाकी मैंने कहा यार बकरों का शौक करा दूं। ये देख सकते हैं, ये भी माशाल्लाह अच्छा बच्चा है, ये वाले सारे ही बकरे माशाल्लाह माँ खूबसूरत है। तो इंशाल्लाह भाई बासिफ भाई का मैं बाकी नंबर भी अटैच कर दूंगा, तो जैसा भी हो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है भाई। बाकी कुछ हल्की रेंज भी है यहाँ पे अवेलेबल है, तो अगर आए विज़िट कर लें, और जैसा भी होगा इंशाल्लाह जो भी होगा मुझे पूरी उम्मीद है बासिफ भाई आपके साथ कोऑपरेट कर लेंगे, ठीक है भाइयों। जज़ाकल्लाह, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, दुआओं में याद रखिएगा। अच्छा, अल्लाह हाफ़िज़।